क्या आप जानते हैं कौवे दुनिया के सबसे होशियार पक्षियों में से एक हैं। इनकी याददाश्त गजब की होती है। ये इंसानों को पहचान सकते हैं और अगर कोई इनके साथ बुरा करे तो उसे सालों तक याद रखते हैं। कौवे बात भी कर सकते हैं। इनकी अपनी अलग भाषा होती है जिससे ये एक दूसरे से जानकारी शेयर करते हैं। क्या आपने कौवा और घड़ा की कहानी सुनी है? असल जिंदगी में भी कौवे इस ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं। इन्हें चमकीली चीजें बहुत पसंद होती हैं, इसलिए ये सिक्के और गहने तक चुरा लेते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।